रेलवेज अच्छी शुरुआत वहां पे। ashwalrai कैप्टन है। जस्ट आउट बॉल वहां पे, बहुत ही बड़ी बात। और थैंक्स फॉर द गुड क्वालिटी ऑफ कवरेज। क्वालिटी तो तभी दिखती है जब मैच बढ़िया हो और गेम बढ़िया स्पाइक जरूर था। सिंह और बढ़िया फिनिश वहां पे। ashwalrai वॉलीबॉल के लिए ESI का सपोर्ट बहुत ही बढ़िया। थैंक यू रमेश। और बढ़िया ब्लॉक यहां और मौका है यह भी रेलवेज के लिए ऑफेंस में। निसार कोटकोल, थैंक यू सो मच फॉर योर काइंड वर्ड। सुपर सुपर। सपोर्ट कर रहे हैं तो बताइए हमें कि आप रेलवेज के सपोर्टर हैं और कहां से देख रहे हैं ये मैच। 8th एडिशन भी भुवनेश्वर में ही हुआ था और अभी ये 69th एडिशन बढ़िया फैसिलिटीज के साथ भुवनेश्वर में। अपना पूरा नाम लिख दीजिए जरूर। और यहाँ पे शॉर्ट सेट, बढ़िया टैक्टिक्स। As lovers of volleyball, बिल्कुल। आज से प्रदीप ज्वाइन कर रहे हैं, कहते हैं रेलवे की जय हो। अरे वाह, अरे प्लेसमेंट प्लेसमेंट। अरे वाह जी वाह। नंबर वॉलीबॉल इज ऑलवेज नोटेड फॉर देयर एग्रेशन एंड टैलेंट का तो भरमार है ही वहां। अरे बढ़िया। और फिर से उन्हीं का पॉइंट। अरे बढ़िया प्लेसमेंट, बढ़िया। बढ़िया स्पाइक। कोर्ट 1 को कवर कर पा रहे हैं बट बेफिक्र रहिए, आई एम श्योर सेमीफाइनल्स और फाइनल्स में और हम इस नेशनल्स में एक ही कोर्ट कवरेज का सेटअप लगा पाए हैं। इज वेरी हेल्पफुल फॉर स्पोर्ट्स। जी हाँ, बिल्कुल। मैं कहना चाहूंगा किट यूनिवर्सिटी फ्री एजुकेशन प्रोवाइड फैसिलिटी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, जहां से हम ये ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं भुवनेश्वर में। बढ़िया डिफेंस।
वहीं पे अजीबा कहते हुए रविशंकर। याकिन की ब्लॉकिंग देख के ऐसे लगता है कि ग्रेट वॉल ऑफ इंडिया है वो। अरे बढ़िया स्पाइक की बैककोर्ट से अच्छा डिफेंस रहा। और दूसरी बार सफल रुक। अरे बढ़िया स्पाइक। अरे बढ़िया। ब्लॉकर स्थित। बड़ी लीड होती है वॉलीबॉल में, बास्केटबॉल की तरह नहीं जिसमें 20-25 पॉइंट का उलटफेर बहुत ही आम बात होती है। राजा चौधरी इस टाइम गए थे पर ब्लॉक वहां फिर से आई केरला यहाँ। अरे प्लेसमेंट किया बढ़िया, तो मजा आ जाता है स्पेक्टेटर्स को। अरे बढ़िया सब वहाँ। यह बॉल तो बहुत ही मुश्किल रिसेप्शन के लिए। अरे जोन 2 का अटैक वहां पे हुए। थैंक्स फॉर द लाइव ब्रॉडकास्ट वॉचिंग फ्रॉम यूएसए। आपकी लेट इवनिंग को सुहाना बनाते हुए यहाँ पे केरला की टीम जिसने सेकंड सेट को भी कर लिया।